छठी कक्षा स्वाध्याय हिंदी सुलभ भारती पाठ क्रमांक दो बसंती हवा इस पाठ के रचनाकार है केदारनाथ अग्रवाल दोस्तों आज हम इस पाठ पर स्वाध्याय देखने वाले हैं वीडियो चालू करने से पहले आप सबका डियर सर इस पर स्वागत है भाषा की ओर दिए गए शब्दों के लय युक्त शब्द लिखो इस कविता में दिए गए शब्द है हवा इस शब्द का लय युक्त शब्द है दवा शब्द दिया गया है बावली बावली शब्द का लय युक्त शब्द है सांवली शब्द दिया गया है महुआ इस शब्द का लय युक्त शब्द है गेहूँ शब्द दिया है अलसी इस शब्द का लयुक्त शब्द दिया गया है कलसी शब्द है बरसो इस शब्द शब्द का लयुक्त है सरसो इस तरह हमने शब्दों के लयुक्त शब्द लिखे हैं खोजबीन ऋतुओं के नाम बताते हुए उनके परिवर्तन की जानकारी प्राप्त करो और लिखो यहाँ पर ऋतु दिए हैं ग्रीष्म ऋतु गर्मी का मौसम यह ऋतु ज्येष्ठ आषाढ़ मई से जून तक रहता है वर्षा बारिश के दिन श्रावण से भाद्रपद तक यानी कि जुलाई से सितंबर महिने तक शरद पतझड से कार्तिक अक्टूबर यानी कि से नवंबर तक हेमंत जाडे से पहले पहिले मार्गसिस पौष यानी कि दिसंबर से पंद्रह जनवरी तक शिशिर जाड़े का मौसम माघ से फाल्गुन यानी कि 16 जनवरी से फरवरी तक वसंत गर्मी से पहले चैत्र से वैशाख यानी कि मार्च से अप्रैल तक इस तरह ऋतुओं के नाम बताते हुए उनके परिवर्तन की जानकारी लिखी है बताओ तो सही स्वच्छता अभियान में तुम्हारा योगदान बताओ भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र जी मोदी ने स्वच्छ भारत अभियान की घोषणा की और मेरी पाठशाला ने भी शालेय स्वच्छता का निर्णय लिया कक्षा में इसकी घोषणा की गई और सभी विद्यार्थियों तथा शिक्षकों से अनुरोध किया गया कि वे इस स्वच्छता अभियान में हिस्सा लें। फिर क्या मैं भी बड़े जोश के के साथ इसमें सहभागी हो गया। हमने पाठशाला से झाड़ू, फिनाइल, ब्रश पोंछा, बाल्टी मग्गा आदि वस्तु इकट्ठा की और अपने काम में लग गए पहले तो विद्यार्थियों और शिक्षकों को अलग अलग गुटों में विभाजित किया गया प्रत्येक गुट को चार चार कक्षाएं सौंप दी गई एक गुट को मैदान और पाठशाला की सफाई का कार्य करना था दूसरे एक गुट को वाचनालय और प्रयोगशाला में सौंप दी गई थी मुझे वाचनालय की सफाई का काम मिला मैंने झाड़ू लेकर पहले जाला निकाला फिर दीवारे पोची खिड़कियों के साफ के दरवाजे साफ किए झाड़ू लगाकर कचरा उड़दाने में डाला फिर एक एक अलमारी से किताब निकालकर उनकी धूल साफ की पुस्तकों की बाउंड पेपर लगाया इस पर नाम और अंक लिखे अलमारी साफ की उसके बाद फिनाइल और साबुन डालकर फर्श साफ की वाचनालय की सफाई होने पर मैं मैदान की ओर बढ़ गया और भी लोग वहां काम कर रहे थे हमने पत्थर हटाए पेड़ की पत्तियां इकट्ठा करके इन्हें कुर्दाने में डाला जहा खान बनाई जाती है इसका उपयोग हमारी पाठशाला के बगीचे में किया जाता है देखते देखते-देखते पूरी पाठशाला चमक उठी, सबके मन को बड़ा संतोष हुआ। शाम होते ही प्रधानाचार्य ने सबको इकट्ठा करके छोटी सी सभा ली बच्चों को शाबाशी दी और प्राध्यापकों को, को धन्यवाद दिया रिक्त स्थानों की पूर्ति करो यहाँ पर रिक्स दान दिए गए हैं उनकी हमें पूर्ति करनी है एक नहीं कुछ फिकर है दो गिरिधम से फिर चढ़ी आम ऊपर तीन वहां गेहूं में लहर खूब मारी चौथा हिलाया झुलाया कलसी इस तरह हमने की, की है सदैव ध्यान में रखो प्लास्टिक थर्माकोल आदि घटक प्रदूषण को कैसे बढ़ाते हैं आधुनिक समय में जहां विज्ञान ने हमें कई सुख सुविधाएं दी है वहीं पर प्लास्टिक और थर्माकॉल जैसी भयानक समस्याओं को भी जन्म दिया है आज बाजारों में थैलियों की जगह पर खुलेआम प्लास्टिक का चलन है इसी तरह वस्तुओं को संभाल कर लाने ले जाने के लिए थर्माकॉल का उपयोग किया जाता है प्लास्टिक और थर्माकॉल ये दोनों ऐसी वस्तुएं हैं जिन्हें न तो जलाया जा सकता है और न ही जमीन में दफनाया जा सकता है इनके जलने पर जहरीली धुआं उत्पन्न होता है जिससे कई रोग होते हैं लोग करके इन वस्तुओं को क्रुदाने में फेंक देते हैं जिन्हें खाकर गाय बकरियां जैसे पशुओं के अनेक रोगों का शिकार हो जाते हैं जिनकी वजह से इनकी दूध देने की क्षमता कम हो जाती है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक हवा खुद के विषय में क्या कहती है हवा कहती है कि मैं बसंती हवा हूँ हु। वह बड़ी बावली अनोखी और मस्त मोला हवा है इसे किसी बात की फिक्र नहीं है वह निडर है वह जिधर जा चाहती है उधर घूमती है वह एक अजब मुसाफिर है वह कभी महुआ के पेड़ पर चढ़ती है और धूम मचाती है वह धम से नीचे गिरती है और फिर आम पेड़ पेड़ पर चढ़ती है दो तो, महिला सिर पर कलसी लिए क्या देख रही है महिला सिर पर कलसी लिए अलसी का पौधा देख रही है तीन हवा ने किसे हिलाया डुराया उत्तर हवा ने महिला के सिर पर रखी कलसी को हिलाया डुराया चौथा हवा ने आम के वृक्ष को क्या कहा उत्तर हवा ने आम के वृक्ष के कान में कू कहा पांच हवा ने किसे झकोरा उत्तर हवा ने आम के पेड़ को झकोरा छ हवा ने कहा लहर मारी उत्तर हवा ने हरे खेत में पहुंचकर गेहूं में लहर मारी सात हवा अनेकों पहर तक कहा रही उत्तर हवा अनेकों पहर तक गेहू में रही आठ हवा कौन से पेड़ पर चढ़ी उत्तर हवा महुए के पेड़ पर चढ़ी